आइए सर, ये रहा अपना रोबोडॉग। क्या खासियत है इस कुत्ते की? सर कुत्ते ने टांग उठा दिया, सर कुत्ते ने टांग उठा दिया। ये क्या सिखाया आपने? अरे कल रोबोडॉग को एग्जीबिशन में भेजना है। हाँ, नाक कटनी में पक्की हो गई। सर इस बात से बेफिक्र रहिए, इस बार हम पर्सनल ट्रेनिंग देंगे अपने डॉग को। ये क्या ट्रेनिंग दिया? ये क्या ट्रेनिंग दिया है?